बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान वेदर अपडेट्स में हम आपको वेलकम कहते हैं। वीडियो में बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल पाकिस्तान वेदर अपडेट्स को सब्सक्राइब कर दीजिए। बहुत शुक्रिया। नाजरीन, पाकिस्तान वालों, बड़ी तैयारी पकड़ लो। इस वक्त मानसून और मगरबी हवाओं के सिस्टम के ज़ेर असरात की वजह से मुल्क के बालई इलाकों बशमूल पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर और शुमाल मशरकी बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में मतला आलूद है। कहीं कहीं पर चंद मकामात पर बारिश का सिलसिला जारी। मज़ीद तफसीलात के मुताबिक आए दोपहर के बाद सिस्टम में शिद्दत मुतवक्को है, जिसके बाद आने वाले चंद घंटों बाद मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों के ऊपर ताकतवर गरज चमक वाले बादल तश्कील पाकर बारिश का सबब बनेंगे, जिसके बाद आज दोपहर के बाद शाम रात के दौरान कश्मीर, वादी नीलम, मुजफ्फराबाद, पौंछ, हटियां, बाग, हवेली, सदौंती, कोटली, बम्बर, मीरपुर, मरी, गिलियात, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, चकवाल, जेलम, मंडी बाल्दीन, सियालकोट, नारवाल, लाहौर, गुजरांवाला, गुजरात, कसूर और ओकाड़ा, गिलगित बिलिस्तान, मेंदियामार, अस्तूर, गजर, इसकर, दुहनजा, गिलगित, गांचे, शिगर, चित्राल, दीर, सुवात, शिंगला, बुनरी, मानसेरा, कोहिस्तान, एबटाबाद, हरीपुर, पिशावर, स्वाबी, न्यूशोरा, खुरम, लकी, मरवत, कोहाट, डीआई खान, बन्नू, करक, वजीरिस्तान, मियांवाली, खोशाब, सरगोदा, हाफिजाबाद, शिकापुरा, फैसलाबाद, झंग और टोबा टेकसंग, बारखान, लोरालाई, कल्लात, खोस्तार, योब, लसबेला, आवारान, मूसाखेल, डीजी खान, राजनपुर, मुल्तान, बखर, लिया, कोटा, अद्दू, सखर, जेकाबाद, नगर पारकर, थर पारकर, उमरकोट, सांगड़ और मीरपुर खास में तेज़ आंधी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। मज़ीद अपडेट देते रहेंगे। बहुत शुक्रिया।